आजकल जिसको देखो कफ बन रहा है, बलगम खूब हो रहा है, उसके साथ खांसी हो रही है, तो उसका रीजन क्या है कि जिनको भी ये चीजें बनती हैं वो पुराने मावे की बनी हुई मिठाइयाँ खाते हैं। तो 3 दिन का मावा बना हुआ हो उसकी मिठाई जितनी हो खाएं, उसके बाद बिल्कुल अवॉइड कर दें, मत खाएं। और अगर बन गया है तो उसको जड़ से दूर करना है, तो उसको कैसे करें? 1/4 टीस्पून काली मिर्च, 1/4 टीस्पून काला नमक और 1 टीस्पून अजवाइन और आपका 2 टीस्पून अच्छा कद्दूकस करा हुआ भरा हुआ 2 टीस्पून अदरक और 4-5 छोटी इलायची के दाने, इन सबको मिला के आपने पाउडर बना लिया। अब एक पैन लिया, उसके अंदर 5-6 चम्मच गुड़ डाला। जैसे हल्का गुड़ मेल्ट होगा उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दे और उसको सिर्फ 1 मिनट मुश्किल से पकाना है कि वो अच्छा सा मेल्ट हो गया। उसमें सारा का सारा पिसा हुआ पाउडर डालें, फिर आधा 1 मिनट के लिए पकाएं। पकाने के बाद गैस बंद कर दे। जब वो ठंडा हो जाए तो उसको आप किसी कांच के जार में डाल दें। रात को सोते समय उसमें से आधा चम्मच लें और नाम को गुनगुना पानी हो उसको लेके आप सो जाएं। धीरे धीरे आपका जो जड़ से जमा हुआ बलगम है वो निकल जाएगा।